हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू फाथर नेशन। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और बड़े मज़े में होंगे। मुझे बड़ी खुशी होती है कि जब मैं पाकिस्तानी किसी इस्लामिक स्कॉलर को किसी और कंट्री के पेज में देखता हूँ और किसी और कंट्री के पेज में उनकी वीडियोज़ होती हैं, उनके क्लिप्स होते हैं, उनकी लेक्चर्स होती है, तो मुझे बड़ी खुशी होती है। मैंने कुछ दिन पहले पाकिस्तान की एक बड़े इस्लामिक अच्छे स्कॉलर है तारिक जमील साहब की एक वीडियो देखी थी एक बांग्लादेशी पेज में। फिर उसके बाद मैंने कुछ वीडियोस निकाली और उसके बाद कुछ एक बांग्लादेशी स्कॉलर मुझे मिला। इसके ऊपर ऑलरेडी काफ़ी लोग अपनी रिव्यूज़ और रिएक्शन दे चुके हैं, सो आज हम भी रिएक्शन और रिव्यू देंगे उनके स्पीच के ऊपर, उनके लेक्चर्स के ऊपर। इंग्लिश में है, इंग्लिश के बात में तो मैं नहीं हूँ क्योंकि आपको भी हो सकता है इंग्लिश ज़्यादा समझ ना हो और मुझे भी आए, बट हम रिएक्शन देने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये एक इस्लामिक स्कॉलर है और हमें कोशिश करनी चाहिए एंड स्कॉलर्स को आगे लेके जाना चाहिए। जिस तरह हमारे स्कॉलर पाकिस्तान के पूरे वर्ल्ड में, तारिक जमील साहब पूरे वर्ल्ड में मशहूर है, पूरे वर्ल्ड में लोग उनको प्यार करते, तो आज उनमें से हम रिएक्शन देने वाले हैं मिज़ानुर रहमानी अज़हरी के ऊपर। इसकी स्पीच के ऊपर हम रिएक्शन देंगे और ये लेक्चर स्विनिंग इंग्लिश में लेक्चर है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक गुजारिश, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। I have made this holy Quran very easier for you to read, to understand and to memorize in your heart. No, you cannot destroy the holy book Quran from Indian subcontinent because they don't just write down holy Quran in the blank pages. They memorize the Quran in their heart. Vishnu, one of the minor signs before the day of judgment, your Islamic lectures will be very longer. And you're offering Salah 5 times a day will be very shorter. If anyone steals something very precious from the society, the government should cut down his right hand. Every year, huge amount of tourists from Europe and America, they come in order to see this dead body, the historical dead body. Any motivation they get some. Read this surah and be motivated. Never be sad. Never be frustrated. Never be upset. Always be positive. In the long history of the world, there is no instance of magnanimity and forgiveness which was shown by Muhammad when all of his enemies laid under his feet and he forgave them one and all. Egatrist Jarase, they asked their patient to count the bounties and mercies and blessings they got from their Lord in their life. And verily, indeed, your Lord will give you something that will make you happy. Ajunna Islam bala, there is no difference between black and white, between upper and lower, between the richer section of the society and poorer section of the society, between the prime minister and rickshaw puller, everyone is totally equal, 100% equal, completely equal in the eyes of Islam. थैंक्स फॉर वॉचिंग। एक शॉर्ट वीडियो थी, एक और वीडियो है मेरे पास, उसको मैं प्ले कर दूँ, बट काफ़ी अच्छी बात की इन्होंने इसमें, एक मैं आपको बता दूँ, बट वीडियो स्टार्ट। रिगार्डिंग 9 क्वालिटीज ऑफ मोमिन इन सूरत तौबा। अल्लाह से इफ यू डिक्लेयर दैट यू आर अ मुस्लिम, you must have to have 9 qualities. The first one is at-tawba, at-ta'ibuna. If you do something wrong, if you commit any sin, you have to be repentant. You have to go back to your Lord. And you have to recite Rabbana, zalamna anfusana, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. And our Lord, Allah is always ready to forgive you. Alhamdulillah. This is the first one. The second one was al-abiduna, to worship Allah. And He has created the mankind and jinn kind only to worship Him. And all the messengers of Allah, they came in this world in order to send and convey this message that there is no God and Muhammad is the messenger of God. So worshiping Allah is the second quality of Muslim. The third one is Alhamiduna, to praise Allah subhanahu wa ta'ala. All the time long we have to say Alhamdulillah. Whatever situation we face, we have to say what? Alhamdulillah. And the person who prays Allah subhanahu wa ta'ala, Allah loves him very much. The fourth one is As-Sa'ihuna. In tafsir, there are a lot of opinion regarding this As-Sa'ihuna. Some mufassir say As-Sa'ihuna means As-Sa'ihuna, to fast.
fasting in Ramadan, fasting in Shawwal, fasting in Yawmul Ithnain wa Yawmul Khamis, fasting in Arafah, fasting in Ashura. Some of us have said, Asai Huna means Al-Mujahidun, Al-Mujahid fi Sabilillah. And some other scholars say, Asai Huna means Asai Duna, to visit Makkah Medina, to visit historical places and to gather knowledge. The fifth one is Ar-Raki'una, to make ruku' in Salah. And the sixth one is As-Sajiduna, to portray, to bow down your head and touch your forehead in the ground. This is As-Sajda. And Prophet say, أَقْرَبُ مَا يَكُونُ الْعَبْدُ مِنْ رَبِّهِ وَهُوَ سَاجِدٌ فَأَكْثِرُ فِيهِ الدُّعَاءِ. You can be very closer to Allah when you are in your sajda. You are very closer to your Lord. So make dua as much as you can, as much possible. And then Allah said, Al-Aminuna bil ma'ruf, to order good. You just pray salah in your family, your brother, your mother, they don't offer salah. No, it's not Islam. You have to convey the message. You have to say that, oh brother, please let's go to mosque. Let's offer salah in jama'ah. So this is Al-Aminuna bil ma'ruf. And then in number 8, Allah said, Al-Nahuna anil munkar, forbid the bad things, the illegal things, the inconsistency in the society is happening around us. So you have to be against these bad things in the society. This is Al-Nahuna anil munkar. You have to try your level best to stop this bad thing. This is Al-Nahuna anil munkar. And finally, Allah said, Al-Hafidhuna li hududillah, to preserve the hududullah is fara'id. All the fara'id, it is compulsory. It is not optional. It is compulsory. 5 times salah, to fast in Ramadan, to pay zakah for the rich personality in the society, to offer pilgrimage, hajj, all those things are fara'id. There is no any question or anything regarding this fara'id. You can skip sunnah, you can skip an-nawafil, but you cannot skip al-fara'id. These 9 qualities Allah described in verse number 112 in Surah At-Tawbah. So as a Muslim, we should try our level best to practice these kind of qualities in our life. May Allah give us tawfiq to implement these qualities and characteristics in our life. Allahumma ameen ya rabbal alameen. যতগুলো কথা আমরা শুনেছি কোরআন সুন্নাহর আলোকে শুনেছি, এই কথাগুলো যেন আল্লাহ তাআলা আমাদেরকে আমলের তৌফিক দান করেন, আমিন। আজকের এই ওয়াজটা, আজকের এই বসাটা, আশাটা, সময়টা যেন আমাদের নাজাতের ওসিলা হয়, আমিন। यार काफ़ी अच्छी बातें की इन्होंने, और इसमें सबसे बड़ी अच्छी बात मुझे ये लगी कि हमारे सामने ये कहा गया कि कोई काला, कोई सफ़ेद नहीं, कोई अमीर, कोई गरीब नहीं। तो वही बात उन्होंने फर्स्ट वाली वीडियो में कही, और वो वीडियो, वो बात यार हर इंसान को हज के मौके पर पता चल जाती है कि कोई काला, कोई सफ़ेद, कोई गोरा, सब एक जैसे मिल जाते हैं हज के टाइम पे, उम्रे के टाइम पे, कोई अमीर, कोई गरीब नहीं, सब मिल जाते हैं उम्रे के टाइम पे, हज के टाइम पे। आप देखते होंगे यूनो के दिल खुश होता है कि यार हर इंसान की कोशिश होती है और उसकी यही ख्वाहिश होती है कि मैं हज और उम्रे पे जा पाऊँ और हज और उम्रा परफॉर्म करूँ। सो उसमें से ये बात है, हमारे इस्लाम में तो यहाँ तक कहा गया है कि रास्ते में अगर पत्थर पड़ा हो तो वो भी साइड पर फेंकना एक सुन्नत, एक अच्छी बात और एक अच्छा इम्प्लीमेंट करार दिया गया है। अगर रास्ते में पत्थर पड़ा हो तो उसको साइड पर रख दिया जाए, ये हमारे इस्लाम में कहा गया है। ये एक बांग्लादेशी स्कॉलर थे, हमारे पाकिस्तान के काफ़ी अच्छे स्कॉलर्स हैं, तारिक जमील साहब हो गए, साकिब साहब हो गए, और भी बहुत सारे हमारे बहुत सारे अच्छे स्कॉलर्स हैं जिनको मैं सुनता रहता हूँ। बट तारिक जमील साहब की अगर आप बातें सुनते हैं तो बहुत ही अच्छे, और तारिक जमील साहब ने ना कि सिर्फ नेशनली बल्कि इंटरनेशनली जाके इस्लाम की इस्लाम को आगे रिप्रेजेंट किया, और अपनी उनकी स्पीचेस इतनी आगे गई और उनकी उस स्पीच इतने आगे गई कि पूरी वर्ल्ड में उनके नाम है और पूरी दुनिया में उनका एक नाम है तारिक जमील के साहब का। इसी तरह इनका भी ये भी है मिर्ज़ा नूर रहमान अज़हरी अल अज़हरी,
तो ये इनकी स्पीचेस थी। अगर बात देखा जाए तो इनकी भी बातों में बहुत दम था। मैं इंग्लिश के फेवर में इस वजह से भी नहीं था क्योंकि काफ़ी लोगों को इंग्लिश ना समझ आए, बट काफ़ी लोगों, और ये एक अच्छी बात है इस्लाम हम और हमारे लिए कि हमारे लोग इंग्लिश में हमारे इस्लाम को आगे बुलंद करे और इंग्लिश में हमारे इस्लाम को आगे लेके चले जाए। ये एक अच्छी बात है अगर इंग्लिश में हमारे इस्लाम की, हमारी कुरान की बात है अगर इंग्लिश में जाके कोई और सुनता है तो उसके दिल में भी नमी ऐसी आ जाएगी, उसकी आंखों में नमी सी आ जाएगी, उसके दिल में रहम आ जाएगा। सो ये एक इम्प्लीमेंट, ये एक अच्छी बात भी है और ये एक अच्छा स्टैंड भी है इंग्लिश में कुरान की सिफत को बयान करना, कुरान की बातों को और अल्लाह की, अल्लाह ताला की उन बातों और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन बातों को बयान करना, इंग्लिश में बयान करना हमारे लिए एक अच्छी बात है। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने स्कॉलर्स को, अपने उन स्कॉलर्स को जो अच्छी बातें करती है, और कोशिश करनी चाहिए हमको, हमको हमें उनको आगे लेके जाने चाहिए, उनको प्रमोट करना चाहिए जिस तरह ये थे। सो उम्मीद को उम्मीद है और कोशिश करेंगे हम इसी तरह और भी वीडियोस के ऊपर रिएक्शन देंगे। ये तो बांग्लादेश के थे, खैर मुझे तो फर्स्ट में लगा कि यार हो सकता है कि मुझे इनकी लैंग्वेज समझ ना आए, क्योंकि मुझे लगा कि हो सकता है कि यार ये बांग्लादेश में होंगी, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको कई वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि मेरी तबीयत थोड़ी डेड हो गई थी जिसकी वजह से रिएक्शन नहीं दे पा रहा, तो उसमें काफ़ी रिक्वेस्ट आई और उसमें से एक ये वीडियो भी थी जिसके ऊपर मैं रिएक्शन देने की कोशिश कर रहा था, दे दिया रिएक्शन। सो ये एक बहुत अच्छी बात है कि छोटे छोटे स्टार्टिंग में छोटे छोटे क्लिप्स थे और छोटे छोटे बातें थी, छोटे छोटे वीडियोस से क्लिप उठाए थे, जिस तरह तारिक जबीन साहब की वीडियोस के क्लिप्स उठा के हर जगह पे शेयर किए जाते, चाहे वो यूट्यूब पे हो, चाहे वो फेसबुक पे हो, कई भी ऐसी जगह पे हो, तो उनकी बातों को उनकी आगे किया जाता है उनको, तो बड़ी खुशी भी होती है और बड़े अच्छा भी लगता है कि जब आपकी कंट्री का कोई एक स्कॉलर इतना आगे चला जाता है, उनकी बातें और उनके सबको आगे इतना आगे ले जाते जाता है। सो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इसी तरह से वीडियोज़ देखने के लिए वीडियो को लाइक करें एंड वीडियो को शेयर करना लाजमी है, हर जगह पर आप उसको शेयर कर सकते हैं एंड वीडियो को लाइक कर सकते हो। ये एक बांग्लादेशी स्कॉलर थे हमने आज जिसके ऊपर रिएक्शन दिया, इंशाल्लाह और भी कोशिश करेंगे किसी और स्कॉलर के ऊपर और किसी और वीडियो के ऊपर रिएक्शन देने की। सो आज के लिए काफ़ी, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।